जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। आज संगत जी मेरे साथ एक बहुत भी बड़ा और अद्भुत सत्संग हुआ। मैं कल रात को गुरु जी से सिर्फ अरदास करके सोई थी कि मुझे सुबह जो है 5 बजे आप आवाज़ दे के उठा देना। और फिर भी मैंने ये सोचा कि शायद मैंने अलार्म लगा रखा है, लेकिन संगत जी ऐसा नहीं था और मेरी तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं ऐसे ही सो गई और ऐसे सोई कि मैं हिल ही नहीं पाई सुबह तक। लेकिन सुबह ठीक 5 बजे मुझे आवाज़ आई, उठ पुत्तर सवेरा हो गया, किन्नी देर तक सोंदी रहेगी। तो संगत जी मेरी आँख खुल गई।